ये 8 मिनट का प्रोग्राम है, 8 मिनट तक इसमें पूरे में आइस जमेगी, ठीक है। और डिस्प्ले पे एससी का मतलब है सेल्फ क्लीन फंक्शन, सेल्फ क्लीन। 8 मिनट के बाद 8 मिनट तक कंप्रेसर चलता रहेगा, इसके ऊपर पूरे फ्रॉस्ट जम जाएगी। 8 मिनट के बाद कंप्रेसर बंद हो जाएगा और ब्लोअर फिर 4 मिनट के लिए चलेगा हाई स्पीड पे। उससे क्या होगा, ये पूरी आइस मेल्ट हो जाएगी, आइस मेल्ट होके पूरा जो भी डस्ट होगी उसको ड्रेन के थ्रू क्लीन कर देगी। और इसको जब भी हम फिल्टर क्लीन करते हैं 15 दिन में 1 महीने में इसको ऑपरेट करने की सलाह देते हैं, ठीक है। और ये सभी मॉडलों में नहीं आता, सिलेक्टेड मॉडल के अंदर आता है।